तो जय छत्तीसगढ़ जय श्री राम। तो संगवारी देख सकत हमर मिट्ठू है ये दे। और मिट्ठू खाना वाना खाता रे भात। मिट्ठू ये मिट्ठू भैया देखो संगवारी गोठिया थे मिट्ठू ये दे गोठिया थे। छत्तीसगढ़ी जानता कहूँ आया वो का करवे मिट्ठू। भैया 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 भात खावे का तो मिट्ठू। तो संगवारी अपन देख सकता है मिट्ठू है काफी अच्छा है। एक बात बताएं मिट्ठू मोल बड़े संगवारी यकीन नहीं करी मोल बड़े है। तो देखा यार ये मतलब दे गद्दा ना काफी मस्त रहते गद्दा मैं कछ मिला जाते ना मतलब कछ मंगा था या जूता सूटा कुछ भी चीज रहते तुम्हारा गद्दा मिलता है बढ़िया मस्त दिखे यार देखने को है मस्त। मिट्ठू जय श्री राम का जय श्री राम।